नमस्कार मित्रों। वृंदावन में यमुना जी के किनारे एक व्यक्ति बैठे हुए थे, विचार मग्न थे। दिन में प्रभु नाम की महिमा का बखान सुनकर आ रहे थे। सोच रहे थे कि क्या सच में नाम में इतनी शक्ति होती है। बैठे बैठे निद्रा छा गई। अर्धरात्रि के आसपास चारों ओर शांति थी, कोई चहल पहल नहीं थी। कानों में आवाज आने लगी, राधा कृष्ण निरंतर जप चल रहा था। व्यक्ति चारों ओर देखने लगे, सोच रहे थे कि कोई संत आसपास भजन कर रहे हैं, लेकिन वहाँ कोई नहीं था। उठे, थोड़ा इधर उधर देखने गए, कोई नहीं था। रात भर उन्होंने इधर उधर देखा, लेकिन कोई नहीं मिला। प्रातःकाल सूर्योदय से पहले कुछ संत स्नान को आने लगे। एक संत ने उत्सुक सज्जन को देखा और मुस्कुराते हुए बोले, क्या बात है बेटा, इतने परेशान क्यों हो? क्या खो गया है तुम्हारा? सज्जन बोले, बाबा रात भर से परेशान हूँ, लगातार राधा कृष्ण सुन रहा हूँ, किंतु यह आवाज़ कहाँ से आ रही है, पता नहीं चल रहा। बाबा बोले, बेटा वृंदावन की भूमि स्वयं नाम जप करती है, इसमें भला क्या अचरज है। धरती पर कान लगाकर सुन लो। जैसे ही व्यक्ति ने धरती पर शीश रखा और कान ने वृंदावन की रज को स्पर्श किया, तो वह नाम जप जोर से और स्पष्ट रूप से सुनाई देने लगा। संत ने बताया कि यहाँ एक महान वैष्णव संत ने समाधि ली थी, जो निरंतर जप में लीन रहते हैं। बाबा तो नित्य निकुंज सेवा में चले गए, किंतु उनकी देह आज भी पिछले 70 से 80 सालों से नाम जप में ही लीन है। यह कोई आश्चर्य नहीं। चलो माँ को प्रणाम करके स्नान कर लो, फिर भोग आरती के बाद प्रसाद पाकर जाना। दोस्तों, यह सत्य है, कोई भी इसको आज भी महसूस कर सकता है। जय श्री राधे कृष्णा। दोस्तों, कथा कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।